अस्सलामु अलैकुम प्रेप। कैसे हैं आप सब? गुड मॉर्निंग। मैं क्यों गुड मॉर्निंग कह रहा हूँ? क्योंकि ऊपर टाइम देखें, मेरे पास अभी 4:37 AM है। अभी फजर की नमाज़ अदा की है। तो आई डोंट नो आप क्लासेस किस वक्त अटेंड करेंगे, लेकिन चूँकि मैं सुबह सुबह रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तो इसलिए गुड मॉर्निंग। इंग्लिश का लेक्चर आपका शुरू करते हैं। आपको थोड़ा सा मैं आपकी याददाश्त बहाल कर दूं, आपको थोड़ा सा बता दूं कि हम वोवल साउंड्स पढ़ रहे हैं जो कि 5 होते हैं। वोवल्स, देर आर 5 वोवल्स। ओके, अल्फ़ाबेट्स जो हैं इंग्लिश की वो तो 26 होते हैं, लेकिन उसमें से 5 है जो वोवल्स हैं। ए, ई, आई, ओ, यू। कितने हो गए? 5। ए, ई, आई, ओ, यू। तो आपको बताया जा रहा है कि ये वोवल्स जो हैं वो यूज़ होते हैं जहाँ जहाँ पर, तो जहाँ जहाँ यूज़ होते हैं तो इनका जो साउंड है वो कैसा होता है, ठीक है। ये कैसे हैं ये नहीं, अगर ये वॉवल्स शुरू में आते हैं किसी वर्ड के तो कैसा साउंड करेंगे, सेंटर में आते हैं तो कैसा करेंगे, और लास्ट में आते हैं तो कैसा साउंड करेंगे, ठीक है। तो हम ए के बारे में भी पढ़ चुके हैं, ए का साउंड भी देख चुके हैं। हम जो है वो ई का साउंड भी पढ़ चुके हैं। तो आज हम आई का भी आई थिंक पढ़ चुके हैं। आज हम ओ का पढ़ेंगे। यस, इसके बाद एक बाकी है सिर्फ यू, ठीक है। तो आज हम सेकेंड लास्ट वावल का साउंड पढ़ना इंशाल्लाह शुरू करेंगे, तो बल्कि करेंगे क्या, भी कर देते हैं। ओके, वावल साउंड्स। ओ। ओके, पेज नंबर है 7। रीड एंड मैच द वर्ड्स टू द करेक्ट पिक्चर्स, ठीक है। ये वर्ड्स हैं लाइक ऑलवेज 6। हमारे पास 6 वर्ड्स हैं और हमारे पास 6 ही पिक्चर्स हैं। तो हमने यहाँ से वर्ड को पढ़ना है, एक लफ्ज़ को पढ़ना है, ठीक है। तो उसके बाद हमने उस लफ्ज़ की पिक्चर ढूंढनी है, ठीक है। डॉल, इसे डोल नहीं कहना, डॉल। और ये है जी डॉल। अब इसको तो अल्लाह माफ़ करे, अब डॉल नहीं कह सकते, इतने ख़तरनाक सींगों वाली डॉल नहीं होती। ये है डॉल। ओके। पॉट, गमला। कहाँ पे है गमला? ये गमले पे 3 बज रहे हैं ना, ये बैठा है गमला ग्रीन कलर का। वाओ, नो, ये है गमला, पॉट। ओके। फ्रॉग, वाओ व्हाट अ क्यूट फ्रॉग, है ना, कितना प्यारा फ्रॉग है। ओ माय गॉड, नो, ये फ्रॉग नहीं है, ये फ्रॉग है ग्रीन कलर में, ठीक है। ऑक्स, ठीक है, कॉमन वर्ड नहीं है ये, ठीक है, यानी इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता। आपको मज़े की बात बताऊँ, मैंने भी बचपन में ही पढ़ा था किसी इंग्लिश के अंदर, उसके बाद मैंने इसको नहीं पढ़ा। तो ये है ख़तरनाक सींगें, सींग है जिनकी, और हसीन सी इनकी दुम है लटकती हुई, ठीक है। ये है ऑक्स, ठीक है। क्लॉक, क्लॉक और वॉच के अंदर मैंने एक आपको डिफरेंस शायद बताया था जब हम वॉवल ए पढ़ रहे थे, कि जो क्लॉक है वो वॉल पर हैंग होता है, या ऐसी घड़ी जो हाथ पर नहीं बांधी जा सकती, ठीक है, उसे कहते हैं क्लॉक। ये जैसे, वैसे टाइम क्या हो रहा है? इस 3, एंड आई डोंट नो इट्स 3 AM और PM, सुबह के 3 हैं कि रात के 3 हैं, ठीक है, 3 बज रहे हैं, बस मुझे इतना पता है। और इसके अलावा जो हाथ पर घड़ी बांधी जा सकती है उसे वॉच कहते हैं। यो यो, वाओ व्हाट अ न्यू वर्ड, यो यो। सारी पिक्चर्स होंगी तो यो यो यही बचा है फिर, ठीक है, यो यो। अच्छा, ये जो 6 हमने वर्ड्स पढ़े हैं और इनको 6 पिक्चर्स के तरफ हमने रेफ़र किया है, इन सब में एक चीज़ कॉमन है, इन सब में ओ है। डॉल के अंदर देखें, पॉट के अंदर देखें, फ्रॉक के अंदर देखें, ऑक्स के अंदर देखें, क्लॉक के अंदर देखें, और यो यो में तो 2 ओ आ गए, बोनस हो गए ये तो, वाओ, ठीक है। तो ओ क्या है? ओ वॉवल है, ठीक है। ये देखिए हमारा आज का जो साउंड था वो ओ ही था वॉवल में। और वॉवल के बारे में मज़ीद डिटेल्स में आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। एक अच्छा सा ग्राफिक भी डाउनलोड करके रखूँगा जिसमें आपको एक ही नज़र में, एक ही पिक्चर में पाँचों वॉवल्स देखने को मिल जाएँ। तो आज ओ के हवाले से हम जो है न्यू वर्ड्स पढ़ते हैं। ये है कॉट, कोट नहीं कहना, कॉट। इसमें बच्चों के लटाते हैं, वैसे ये बच्चों के लिए होती है, ठीक है। अब आप बच्चे नहीं रहे, आप प्रेप वाले हो गए हैं, तो आप माशाल्लाह बड़े हो गए हैं, तो आप दूध भी पीते होंगे, लेकिन जो दूध पीता है वो बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो रात को सोने से पहले लाजमन पिया करें, ठीक है। तो कॉट बच्चों के लिए होता है। ये देखें, ये स्पेशल किस्म की आप कह लें कि एक बेड है। स्पॉट्स, ओके, ये देखें, ये रंग बिरंगी, वाह व्हाट अ कलरफुल शर्ट, ठीक है। स्पॉट्स कहते हैं वैसे ही जिसके ऊपर ये कलर हुए हैं, जो दाग से बने हुए हैं, धब्बे जिन्हें कहा जाता है, ये शर्ट के ऊपर बने हुए हैं। रॉक, अच्छा मुझे पहली नज़र में ये
पत्थर लगा था, पत्थर इस तरह का होता है, लेकिन ये रॉक है। सॉरी, मुझे पहली नज़र में ये कैप लगी थी, ठीक है, ये मैंने समझा कि ये पी कैप है, आगे ये बना हुआ है उसका, बट इट्स अ रॉक, चट्टान, बड़ा मजबूत पत्थर होता है ये, पत्थर से बड़ा होता है ये, ठीक है, रॉक। शॉप, बुक स्टोर बनाया हुआ है, शॉप, दुकान, ठीक है। तो इन चारों में जो हमने चार नए वर्ड्स पढ़े हैं, इनमें भी एक चीज़ कॉमन है, क्या है? इनमें भी ओ आ रहा है, देखें, कॉर्ड, स्पॉट्स, रॉक एंड शॉप। तो इस तरह हमने आज जो अपना चौथा वावल है, ठीक है, वावल नंबर 4, हमने वो कंप्लीट कर लिया है। बहुत इजी है, इसलिए मैं आपको जो है ये पूरा पूरा पढ़ा देता होता हूँ। ये कोई इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं बनाया इन्होंने, डिफ़िकल्टी लेवल बहुत कम है इनका। देखिए 6 वर्ड्स हैं और 6 ही पिक्चर्स हैं, ठीक है, और उसके बाद ये नए न्यू वर्ड्स हैं। आपका वैसे जो ज़्यादा फोकस है वो इन 6 पिक्चर्स और 6 वर्ड्स पर होना चाहिए। सॉरी, इसका ये मतलब नहीं है कि आपने ये जो न्यू वर्ड्स हैं ये आपने इग्नोर कर देनी है, इनको भी लाजमी आपने पढ़ना है, ओके। और पेरेंट्स, अगर आपको लगे कि मैं ज़्यादा पढ़ा रहा हूँ तो मुझे काइंडली बता दीजिएगा, नेक्स्ट क्लास में फिर मैं इसका आधा इंशाल्लाह कर दिया करूँगा। ओके प्रेप, प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स, सी यू नेक्स्ट क्लास, टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।